हेलो बच्चों, हाउ आर यू? आई होप ऑल ऑफ यू आर फाइन। तो आज का जो हमारा ईवीएस का चैप्टर है 6 वेदर एंड सीजन्स। लुक अप weather season of the year. Weather, the air around us is sometimes hot and sometimes cold. The condition of the air around us is called the weather. Weather may sometimes be sunny, cloudy, rainy, windy और cold. अब बच्चों देखो, एयर हमारे अराउंड होती है, हमारे आसपास होती है, कभी गर्म होती है और कभी ठंडी। इस कंडीशन में जो एयर होती है हमारे आसपास होती है उसको हम बोलते हैं वेदर। और ये जो वेदर होता है वो कभी कभी हमारा सनी होता है, कभी क्लाउडी होता है, कभी रेनी, कभी विंडी और कभी ठंडा होता है। A hot day, a rainy day and a cold day. Factuality, weather affects our clothing and lifestyle. Season of the year, according to the different weather condition, there are 5 major seasons. So first है spring season. Spring season lasts from February to March. The weather is pleasant. It is neither too hot nor too cold. During the season, the plants start blooming with flowering. जो स्प्रिंग सीजन होती है वो हमारे फरवरी टू मार्च की लास्ट तक होती है और ये वेदर होता है बहुत ज़्यादा प्लीजेंट होता है, बड़ा प्यारा सा होता है। और इसमें ना मौसम ठंडा होता है ना गर्म होता है इतना। और इस सीज़न में जो प्लांट्स होते हैं वो प्लांट्स में जो फ्लावर ब्लूमिंग करते हैं। सेकेंड है समर सीजन। समर सीजन बीइंग इन अप्रैल एंड लास्ट टिल जून, द वेदर रिमेन्स वेरी हॉट इन अ सीजन। समर सीजन ये हमारी अप्रैल से बिगनिंग होना चालू हो जाता है और जून तक रहता है। और ये जो वेदर होता है ये बहुत ज़्यादा एकदम गर्मी का सीजन होता है। द डे आर लॉन्ग एंड नाइट आर शॉर्ट, द सन शाइन ब्राइटली ओवरहेड। इस समय दिन बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं और रात बहुत ज़्यादा छोटी हो जाती है। और जो सन करता है, सन जो शाइन करता है बहुत ज़्यादा करता है, जिससे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। रेनी सीजन बीइंग इन जुलाई एंड last till September. This is the season of clouds and rains. It is also called the monsoon season. We use raincoats and umbrellas in this seasons to keep ourselves safe from rain. रेनी सीजन ये हमारी जुलाई की लास्ट में स्टार्ट होता है और सितंबर तक चलता है। और ये जो सीजन होता है ये इसमें बहुत ज़्यादा क्लाउडी और रेन होती है, इसको हम बोलते हैं मॉनसून सीजन। इसमें हम रेन कोट अम्ब्रेला का यूज़ करते हैं जिससे हम सेफ रह सके रेन से। Autumn season being in September and last till October. It is neither too hot or not too cold. Is this season the leaves of tree dry up and fall in the season. अब देखो जो ऑटम सीजन होता है ये हमारा सितंबर से चालू होता है और अक्टूबर तक लास्ट तक चलता रहता है। ये ना ही ज़्यादा ठंडा होता है ना ही ज़्यादा गर्म होता है। इसमें जो लीव्स होती है वो ड्राई करती हैं और इस सीजन में ये जो ट्रीज होती है इसमें लीव पतझड़ का मौसम आता है। विंटर सीजन बीइंग इन नवंबर एंड लास्ट टिल जनवरी। इट इज अ सीजन ऑफ कोल्ड डेज एंड नाइट्स। द डेज आर शॉर्ट एंड नाइट्स आर कोल्ड। Snowfall occurs on mountain in the season and people wear woolen clothes to keep themselves warm. अब बच्चों देखो जो विंटर सीजन होती है वो होती है ये नवंबर से स्टार्ट होती है और जनवरी की लास्ट तक होती है। देन जो इस सीजन में बहुत ज़्यादा रात और सुबह ठंड होती है और इसमें जो हमारी डे होते हैं वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट होते हैं और नाइट जो होती है वो लॉन्ग होती है। और इसमें माउंटेन एरिया में बहुत ज़्यादा स्नोफॉल होती है और इस समय जो पीपल होते हैं वो वेयर करके रखते हैं वुलन क्लॉथ जिससे वो गर्मी पा सके और ठंड से बच सके। थंबनेल, weather is a condition of the air around us. Weather affects our clothing and lifestyle. Weather may be sunny, cloudy, rainy, windy or cold. There are 5 major seasons in year: spring, summer, rainy, autumn and winter season. Exercise देखो बच्चों इसमें क्वेश्चन ए है टेक द करेक्ट ऑप्शन। सो फर्स्ट क्वेश्चन है विच सीजन बीइंग इन जुलाई, इसका आंसर है बच्चों हमारा समर। सो ऐसे ही आप क्वेश्चन को देख के सही आंसर टिक करना है। देन क्वेश्चन बी है राइट ट्रू और फॉल्स। सो फर्स्ट क्वेश्चन स्प्रिंग सीजन इज प्रेजेंट सीजन, सो इसका आंसर है बच्चों हमारा इज ट्रू। सो ऐसे ही आपको ट्रू और फॉल्स बताने हैं। सो आई होप बच्चों जो भी मैंने आपको इस चैप्टर में पढ़ाया है आपको समझ आया होगा। सो डू द एक्सरसाइज ऑफ दिस चैप्टर योरसेल्फ।